السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة محترم حضرات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر سلسلے وار پروگرام چل رہا ہے اور آج اس کا 50واں درس ہے. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ صحیح بات کہنے کی اور صحیح بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اخلاق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر گفتگو چل رہی ہے. آج انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے دو باتیں رکھیں گے, اور کل اگر زندگی رہی تو نبی کی زندگی کا سب سے اہم پہلو اخلاق کا رحمت للعالمین پر گفتگو کریں گے. آج ہم جس بات پر آپ کی توجہ دلانا چاہ رہے ہیں وہ دو چیزیں ہیں, سخاوت, سخی ہونا, بخیل کا اپوزٹ, اور دوسری چیز بہادری, بزدلی کا اپوزٹ. ان دونوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا شان ہے, اس پر ہم گفتگو کریں گے. صحیح روایتوں میں, سیاستہ کی روایتوں میں ہے کہ ما سئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن شیء, کہ اگر کبھی اللہ کے رسول سے کسی نے کوئی چیز مانگی تو پوری زندگی میں اللہ کے رسول نے وقال اللہ لا نہیں کہا. کبھی بھی کوئی ایک انسیڈنٹ بھی ایسا نہیں ہے, اور اگر ہے ایک واقعہ ہے اس کو بتا دیتے ہیں. وہ حضرت فاطمہ کا ہے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جب سنا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ غلام آئے ہیں, کچھ لونڈیاں آئی ہوئی ہیں, تو انہوں نے جا کر کے حضور سے کہا کہ مجھے گھر میں کوئی کام کرنے والا نہیں ہے, میں ہی پانی بھر کے لاتی ہوں, میں ہی کھانا پکاتی ہوں. پوری رسپانسبلٹی گھر کے ان کے اوپر تھی. پانی جو کافی دور سے بھر کے لاتی تھی تو نیلا نشان پڑ گیا تھا. یہ جا کر کے حضور سے انہوں نے کہا کہ مجھے بھی ایک کوئی لونڈی یا کوئی غلام دے دیں جو ہمارے خدمت کرے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اس موقع پہ کہا کہ میں تم کو نہیں دوں گا, اور نہ دینے کی وجہ بیان کی کہ یہ غلام آئے ہیں, پکڑے گئے ہیں, اصحاب صفہ کے پاس کھانے کو نہیں ہے. اگر ہم تم کو خدمت کے لیے دے دیں گے, ان غلام کو اگر ہم بیچ دیں گے تو اس سے پیسے آئیں گے تو ان کے پیٹ کا انتظام ہوگا. اس بنیاد پر اللہ کے رسول نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو دینے سے انکار کر دیا, اور اس کے بدلے میں آپ نے فرمایا کہ میں تم کو اس سے اچھی چیز بتا دیتا ہوں. وہ جو تسبیح فاطمہ ہے کہ 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ الحمدللہ, اور 34 مرتبہ اللہ اکبر کہا کرو, یہ اس غلام سے بہتر ہے. بہرحال یہ پلٹ کر آ گئے. میں نے اس لیے کہہ دیا, اس واقعے کو بیان کر دیا کہ اگر کسی کے ذہن میں ہو نہیں حضور نے ایک مرتبہ فاطمہ کو انکار کیا تھا تو اس کی وجہ بتا دیتے ہیں, ورنہ یہ صحیح حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, جیسے میں نے 2-3 دن پہلے آپ سے بات کی تھی, کہ اللہ کے رسول نے کبھی کسی سے اپنے ذاتی طور پر کسی سے بدلہ نہیں لیا, ویسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی کے مانگنے پر نہ نہیں کیا, الا یہ کہ گھر میں کچھ موجود ہی نہ ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت 5-6 طریقوں سے ہوتی تھی, غور سے سنیے گا. سب سے پہلا طریقہ یہ ہوتا تھا کہ اللہ کے رسول کے سامنے کوئی مانگ لیتا تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہوتا تھا وہ دے دیتے تھے. دوسرا طریقہ یہ ہوتا تھا کہ اگر نہیں ہوتا تھا تو کہتے تھے کہ میرے کریڈٹ پر قرض لے لو, کہہ دو کہ میں ادا کروں گا. اور ایسے مدینے میں 50 واقعات ہوئے کہ اللہ کے رسول کے نام پر قرض لے لیا گیا, اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پیسہ آیا تو آپ نے اس قرضے کو چکا دیا. یہ دوسرا طریقہ ہے کہ دوسرے والے میں کوئی سخی نہیں ہے. سخی ہم اسی وقت ہیں جب ہماری جیب میں پیسہ ہے. تیسری شکل یہ تھی کہ مال آ گیا تو ایک مال ہوتا تھا بیت المال کا, جو پورا پیسہ آتا تھا
उसमें 1/5 अल्लाह के रसूल का था कुरान मजीद के लिहाज से। अल्लाह ने उसमें से कहा था कि 1/5 आपका है, बकिया जो है वो जो लोगों में तकसीम होता था उससे बहस नहीं है। उस 1/5 के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत ये थी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सही हदीस है कि ला यदखरहु शयउन लिलगद, आपने कभी कोई चीज कल के लिए उठा करके नहीं रखा, जो चीज आई वो आपने क्या कर दिया, खर्च कर दिया। इसमें एक सवालिया निशान हमारे लिए है कि हम ऐसा कोई नहीं कर रहे हैं, हम तो महीने भर का कम से कम गल्ला रख ही लेते हैं और उसके बाद। तो ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत पर यह एहसान किया कि इसमें से किसी चीज के करने का हुक्म नहीं दिया, आपने अपने जाती तौर पर यह किया, जिसका दिल चाहे कर ले, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके करने का हुक्म नहीं दिया। अगर हुक्म दे देता तो ना करने वाला गुनहगार हो जाता। अल्लाह के रसूल ने क्यों किया? हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने सवाल किया कि अल्लाह के रसूल जो आता है आप, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया देखो मुझे इस दुनिया से कोई दिलचस्पी है नहीं, मैं तो एक ऑन द वे हूं आखिरत के रास्ते के लिए, दरमियान में थोड़ी देर के लिए ठहर गया हूं, लिहाजा मुझे कोई खास दिलचस्पी दुनिया से नहीं है, लिहाजा मेरा दिल ही नहीं चाहता है कि मैं कोई चीज का जखीरा करूं। एक मरतबा ऐसा हुआ कि कुछ माल आया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल से कहा कि बिलाल तकसीम कर दो, माल बहुत ज्यादा था, तकसीम कर दिया, तकसीम करने के बाद बच गया। तो अल्लाह के रसूल मस्जिद में कोने में बैठे थे, दूसरे कोने तकसीम हो रहा था, हजरत बिलाल ने कहा क्या भाई बढ़ गया? कहा नहीं बच गया थोड़ा सा। कहा जब तक बचा रहेगा तब तक मैं घर नहीं जाऊंगा, ये जो बचा है ये भी बांट देने का है। तो ये भी एक सुन्नत रसूल की थी, आपका तरीका था कि अगर घर में माल होता था तो आप घर नहीं मस्जिद में गुदाते थे, घर नहीं जाते थे। जिस दिन आपकी वफात हुई है उससे 3 दिन पहले का वाकया है कि आपके घर में सोने की एक डली थी, टुकड़ा था, जो 2-4 तोले का रहा होगा। असर की नमाज इसी के बाद आप बीमार हुए हैं, असर की नमाज आपने पढ़ाई और पढ़ाने के बाद अचानक आपको याद आया नमाज सलाम फेरने के बाद कि घर में सोने का टुकड़ा रखा है। अल्लाह के रसूल जो है वो बड़ी तेजी से घर गए और जा करके उसको पहले सदका किया। साहबा बैठे रहे मस्जिद में कि क्या मामला हो गया, अचानक इतनी तेज तो हुजूर नमाज पढ़ाने के बाद ही भागते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतजार में बैठे रहे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा अल्लाह के रसूल आज खिलाफे आदत आप इतनी तेज भागे। आपने फरमाया मुझे नमाज के बाद याद आया कि मेरे घर में सोने का टुकड़ा रखा है, मैं इस बात को पसंद नहीं करता कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में सोए और घर में सोने का टुकड़ा मौजूद हो। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सखावत थी वो तीसरे नंबर पर यह थी कि जब माल आ जाता था तो आप ऐलान करा देते थे कि जिसको जरूरत हो वो ले जाए। आज तो अगर कोई चीज आप फ्री ऐलान कर दें तो बड़ा से बड़ा आदमी भी उसको लेने के लिए, सहाबा की आदत नहीं थी, जो जरूरतमंद होते थे वही अल्लाह के रसूल के पास आते थे। ऐसा नहीं, हालांकि अल्लाह के रसूल बहुत कम पूछते थे, एक या दो वाकयात हैं कि अल्लाह के रसूल ने किसी आदमी से जिरह कर ली हो, वरना क्योंकि अल्लाह के रसूल को ये सहाबा के बारे में यकीन था कि ये दिल के साफ लोग हैं, इनको जरूरत होगी तभी ले जाएंगे, अगर जरूरत नहीं होगी तो नहीं ले जाएंगे। एक मरतबा का ऐसा वाकया है मुझे याद आ रहा हूं, बता दें आपको कि एक बड़े हट्टे कट्टे नौजवान साहब आए, हुजूर से फरमाया कि अल्लाह के रसूल कुछ दीजिए। अल्लाह के रसूल ने ऊपर से नीचे तक देखा उनको, उन्होंने कहा देखो ये ज़कात का माल है और आप तो ठीक ठाक है आदमी, क्या काम करते हैं? उन्होंने कहा कुछ नहीं करता। क्या काम करो? क्या क्या काम करे? हुजूर ने फरमाया कि कोई तजारत करो। कहा तजारत के लिए पैसा चाहिए? पैसा ही नहीं घर में। कहा कुछ भी हो ले आओ उसको बेच करके तजारत करो। कहा घर में कुछ नहीं है। कहा कुछ तो होगा। कहा एक कटोरा है। कहा कटोरा ले आओ, कटोरा ही ले आओ। वो कटोरा अल्लाह के रसूल ने अपने हाथ में लिया और लेकर के फरमाया भाई इस कटोरे का कौन खरीदेगा? अब बेचने वाले रसूल अकरम, लिहाजा वो उसकी बोली लगने लगी, ठीक ठाक बोली लग गई उसकी, उन्होंने जो सबसे ज्यादा लगाया उसको दे दिया। दे करके कहा ऐसा है जाओ बाजार से कुल्हाड़ी खरीद लाओ।
कुल्हाड़ी लेकर आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लकड़ी काटी, लकड़ी काट के उसमें बेत लगाया और उनके हाथ में पकड़ा, कहा देखो ये जो आपको ताकत अल्लाह ने दी है इसलिए नहीं आप ज़कात का माल खाएं, आप बात जंगल जाएं लकड़ी काटें और लाकर के मक्के में या मदीने में जहां भी आपको बेचना है बेचें, और आप इस किस्म की दोबारा हरकत नहीं करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उमूमन आदत ये थी कि आप तहकीक नहीं करते थे, और तहकीक करने की बुनियादी वजह यह है कि आपके सहाबा के ईमान पर आपको कंप्लीट यकीन था। आज ऐसा मामला नहीं, आज आपको तहकीक करनी है, ये आपको बता दें, आप इस पर अमल करेंगे लटक जाएंगे। ज़कात दो तरीके से दी जाती है, एक ज़कात आप डायरेक्ट उस आदमी को देते हैं जो खुद खर्चा करता है, एक ज़कात होती है कि आप किसी के हाथ में देते हैं, ऑर्गेनाइजेशन के जिम्मेदार को वो खर्च करता है, वो जो आपने जाती तौर पे दी है उसमें अगर मिसगाइड हो गया तो कोई मसला नहीं है, तहकीक फिर भी करेंगे, उसके बाद भी गलती हो गई कोई मसला नहीं है, लेकिन ये जो आप ऑर्गेनाइजेशन है इस पर तहकीक मस्ट है कि ये पैसा हमारा ज़कात के बदले में खर्च हो रहा है कि नहीं खर्च हो रहा है, और हम आपके पैसे के वकील होते हैं, वकील अगर मुकदमा हारेगा तो तुम भी नुकसान उठाओगे, वकील का क्रेडिट भी जाएगा, ये नहीं हमने वकील साहब को दे दिया, वकील साहब मुकदमा हार गया हमारा कुछ नहीं, हारा तुम्हारा मुकदमा। वो जब आप ऑर्गेनाइजेशन के जिम्मेदार को पैसा देते हैं तो वो आपके पैसे का वकील होता है, और वकील जब तक खर्चा नहीं कर देता सही जगह तब तक आपकी ज़कात का मामला बड़ा टेढ़ा है, लिहाजा उसमें देने में बड़ी जिम्मेदारी की जरूरत है, जब आपको इत्मीनान हो जाए उसके बाद आप दें। तो आप इस पर अमल नहीं करें, अल्लाह के रसूल के सहाबा के सामने जो मामला था वो उनके ईमान की कुव्वत थी। चौथा तरीका आपका ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदिया देते थे, बहुत ज्यादा हदिया दो तरीके के लोगों को देते थे, एक तो ये महसूस करते थे अगर किसी के पास कुछ जरूरत है तो वही हदिया दे देते थे, कोई आदमी खुददार किस्म के होते, हमारे रिश्तेदारों में भी होता है कि कोई आदमी परेशान है लेकिन आपसे कहता नहीं है, आप गए उसके घर बच्चों के नाम पे मिठाई के नाम पर आप 200-400-500 जो देना चाहिए इस तरीके से दिया जा सकता है, जरूरी नहीं कि आप वो। उमूमन क्या होता है कि हम अपने करीबी रिश्तेदारों को हमेशा नेगलेक्ट करते हैं और दूसरों को देते हैं, ये बहुत बड़ी बीमारी हमारी है। क्या हमारा भाई है, हमारी बहन है, हमारे बहनोई हैं, लोग हैं परेशान हैं, भांजे हैं, भतीजे हैं, वो क्या हमसे मांगे नहीं, उन्होंने मैं की देना नहीं, ये क्या कमाल हुआ कि मांगा और फिर आपको दे, वो तो आपके घर का आदमी था, आपकी पूरी कैफियत, उसकी पूरी कैफियत आपको मालूम थी, अगर मांग करके दिया तो फिर वो आम आदमी हो गया। लिहाजा ऐसे लोगों पर आपको पूरी हमारी पूरी निगाह होनी चाहिए कि इसमें कौन परेशान है, ये रिश्तेदार जो खासकर जो हमारे घर के लोग हैं सबसे पहले इनको जो है वो हमको कोशिश करनी चाहिए कि इनके उनके मांगने का इंतजार नहीं करें बल्कि खुद देने की फिक्र करें। हदिया के शक्ल अच्छा ज़कात के बारे में ये कोई जरूरी नहीं है कि आप उसको बतावें देखो भाई ये ज़कात की रकम है मैं आपको दे रहा हूँ, कोई जरूरी नहीं है, आपकी नीयत होनी चाहिए ये ज़कात है, लेने वाले को ये बताना क्योंकि ये तो उसको आप तकलीफ पहुंचाने वाली बात है। अगर एक आदमी खुददार है और आप उससे बताएंगे देखो भाई ये मैं ज़कात दे रहा हूँ तुम लेते क्या, ये तरीका नहीं है ज़कात देने का, आप अपने तौर पर ये समझ लें ये ज़कात का मुस्तहिक है और आपको ज़कात की नीयत हो जाए ज़कात कर ले। कभी कभी लोग उल्टा करते हैं, किसी रिश्तेदार को पैसा दिया उधार नहीं आया, अच्छा चलो ज़कात की नीयत कर लेते, ये नहीं चलता, पैसा दिया है उधार बाद में मालूम हो गया कि पैसा डूबने वाला है, अब डूबने वाला है तो अल्लाह के नाम चढ़ा दिया उन्होंने उठा करके, ये अल्लाह के नाम नहीं चढ़ता पैसा, बाद लोग ऐसी हरकत करते हैं, बात समझ में आ रही, ऐसा नहीं करें। पांचवा तरीका अल्लाह के रसूल के सखावत ये था कि किसी से कोई चीज खरीद लेते थे, खरीदने के बाद फिर उसे वो गिफ्ट कर देते थे, तो पैसा भी उसको पहुंच जाता था और उसका माल भी उसको पहुंच जाता था। छठी शक्ल ये थी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हाथ आपका कुशादा हुआ मदीने में तन 5-6 हिजरी के बाद, तो जो लोगों मुसलमानों पर कर्ज होता था वो आप क्या करते थे अपनी जेब से भर देते थे, नमाज जनाजा पढ़ाने से पहले तो हर हाल में पहले पूछते थे कि बंदे पर कर्जा है कि नहीं है, अगर कर्जा होता था तो आपकी जेब में होता था तो उस कबल इसके कि आप नमाज जनाजा शुरू करें पहले उसको पैसा अदा कर देते थे, और अगर कभी ऐसा हुआ कि बंदे के ऊपर कर्जा है और कर्जा देने की हुजूर के पास सलाहियत नहीं है पैसा नहीं है तो आप कहते थे कि साहबा से आप लोग नमाज पढ़ लें मैं नमाज नहीं पढ़ूंगा। कर्जा बहुत बड़ा गुनाह है, इसको लोग छोटा समझते हैं, बहुत बड़ा गुनाह है। अगर कर्जा लेते वक्त ये नियत कर ली है कि वापस नहीं करना तो उन्होंने फरमाया चोरी किया इतने
ये जरूरी नहीं चोरी, आप जिस दिन आपने लेने वाले की नियत ये हो गई कि कर्जा वापस नहीं करना है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि इसने चोरी की, ये चोर की पूरी सजा इसको मिलेगी। लिहाजा कर्जे के बारे में बहुत संजीदा रहना चाहिए। बाद हदीस में तो यहाँ तक आता है कि मुजाहिद जो अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गया उसका कर्जे वाला गुनाह माफ नहीं होता है। बहुत खतरनाक शक्ल है जिसके हम आदि मुजरिम हैं, लिहाजा इससे हमको परहेज। तो ये छह तरीके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सखावत के थे। मैं कुछ बातें आपके सामने नकल कर देता हूँ, कुछ वाकयात। हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा का माल आपको बताया था एक मरतबा, कि आधा माल में हजरत खदीजा का माल था और आधे माल में पूरे मक्के के ताजिर थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब शादी हुई हजरत खदीजा की, उसके बाद से लेकर के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 51 साल तक खदीजा के साथ रहे। 25 साल में आपकी शादी हुई है और 51 साल आपकी जब उम्र पहुंची है तो खदीजा का इंतकाल हुआ है। तो तकरीबन 26 साल हुजूर के साथ रही वो। इस 26 साल में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरा पावर ऑफ अटॉर्नी हजरत खदीजा ने दे दिया था कि आप जैसे चाहें वैसे माल खर्च करें। कितना अल्लाह के रसूल ने खर्च किया कि जब हिजरत करने का मौका आया तो जो ऊंटनी पर हिजरत करने के लिए जाने वाले थे वो ऊंटनी उधार खरीदी गई। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला उन्होंने अपना पैसा दे करके, हालांकि हजरत अबू बकर ने कहा अल्लाह के रसूल मेरी तरफ से गिफ्ट है, उन्होंने कहा नहीं मैं इसका तुमको पैसा अदा करूंगा, और बाद में आपने पैसा अदा किया। तो पूरी जितनी दौलत थी उस 26 साल में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लुटा करके यहाँ से मदीना गए थे। जब मदीना आप गए यहाँ से तो आपके पास कुछ नहीं था। तो सखावत इस हद तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के में की, जबकि वहां पर हुकूमत नहीं थी, हालात बहुत ठीक थे लोगों के। उसके बावजूद हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला ने इसी बुनियाद पर कहा था, जब उन्होंने फरमाया कि मुझे डर है जब गारे हेरा से वापस आए कैसा ऐसा है, मुझे तो लगता है मैं बड़ा खौफ लग रहा है, तो हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला ने जो जुमला फरमाया था, कहा था इन्नका तहमिलुल कल्ला, आप परेशान हाल लोगों का बोझ उठाते हैं, गरीबों की मदद करते हैं, अल्लाह आपको क्यों अलाक करेगा, आप क्यों घबरा रहे हैं। तो हजरत खदीजा ने जो बात कही थी उस बात में भी आपकी सखावत की बात थी कि आप इस तरीके से सखावत करते हैं। ग़ज़वे हुनैन का वाकया है, 6,000 लोग पकड़े गए ग़ज़वे हुनैन में। पहले तो बड़ी खतरनाक जंग हुई, इसमें भी वही कहानी दोहराई गई जो हद में आगे आएगी कहानी ये पूरी। बहरहाल आखिर में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबिज हो गए और बनू हवाज़िन के लोग थे, 6,000 लोग कैदी पकड़े गए, सबको लेकर आ गए मदीना। मिनमे में एक कैदी थे, जंगे बदर में 4,000 रुपए लिए गए थे, 4,000 रुपए लेकर के छोड़े गए थे। 6,000 कैदी से अगर 4,000 रुपए लिए जाएं तो तकरीबन जो है वो 2,40,00,000 दिरहम होते हैं। कितने? 2,40,00,000 दिरहम होते हैं। वहां से कुछ लोग आए और उन्होंने अल्लाह के रसूल से कहा कि इनको आप माफ कर दें, हम लोग इस्लाम के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करेंगे। अल्लाह के रसूल ने 6,000 को माफ कर दिया। हालांकि जिस वक्त ये मामला हुआ है इस्लामी हुकूमत के पैसे की सख्त जरूरत थी, और 2,40,00,000 बहुत होता है उस वक्त का, 2,40,00,000 आप अंदाजा करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब माफ फरमा दिया और कहा इनको लेकर के जाओ। हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला उन्होंने एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर के चचा हैं, कि जब मदीना आए तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इन्होंने कहा कि मेरी हालत बड़ी खस्ता है, एक तो मैं बदर में पकड़ा गया तो आपने फिदिया हमसे कंप्लीट लिया, और हमारे भतीजे हजरत अकील पकड़े गए उनका भी फिदिया हम ही ने अदा किया, तो मेरी रही से ही पूंजी मक्के की सब क्या हो चुकी है, खत्म हो चुकी है। इत्तेफाक से जिस वक्त इन्होंने हुजूर से शिकायत की तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ठीक है, मस्जिद नबी में कुछ सामान आया हुआ है और वो सोने और चांदी थे। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला ने कहा कि इनसे कह दो जितना उठा सके उठा ले जाए। अब यकीनी बात है सोना चांदी इन्होंने बांध दिया गट्ठर जितना बांध सकते थे, अब उठा रहे हैं तो उठ नहीं रहा। हुजूर आदर के पास आए कि अल्लाह के रसूल आप जरा हाथ लगा दीजिए, उठा दीजिए। हुजूर का मैं हाथ नहीं लगाऊंगा, क्यों? ये तुम्हारी लालच पे डिपेंड कर रहा है, मैं हाथ नहीं, जितना तो मैंने तुम कहा था जितना उठा सको उठाओ, तुम बांध दिए इतना कि अब उठा भी नहीं पा रहे हो, मैं नहीं उठाऊंगा।
कहा अच्छा किसी साहबी को हुक्म दे दो कि मेरी मदद कर दे उठा ले। उन्होंने कहा मैं किसी साहबी से भी नहीं कहूंगा। उसके बाद इन्होंने क्या किया, फिर उसमें से निकाला जितना उठा सकते थे उठा करके ले गए। अल्लाह इब्ने कसीर रहमतुल्लाह लिखते हैं कि तकरीबन 40,000 दिरहम थे जो इन्होंने उठाया था, क्योंकि जिस तरह से ये हट्टे कट्टे रहे होंगे, क्योंकि इनके बारे में कि बड़े हट्टे कट्टे थे, तो 60-65 किलो तो जरूर सोना चांदी रहा होगा जो उठाया इन्होंने। बहरहाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब देते थे तो इस तरीके से देते थे। एक साहब ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक मरतबा आकर के कहा कि असल में 90,000 दिरहम हुजूर के पास आए। हुजूर ने ऐलान कर दिया कि भाई जिसको जरूरत हो ले जाए। बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु बांटते रहे, सब बंट गया। वो एक साहब आए बाद में सारा खत्म होने के बाद, उन्होंने कहा रसूल मुझे चाहिए। कहा बिलाल तो जाओ मांगो, वहां दे रहे। कहा खत्म हो गया। कहा अपना दुकानदार के पास जाओ, मेरे नाम से कर्जा ले लो। वो गया बंदा वहां से कर्जा लिया, फिर अल्लाह के रसूल साहब उस कर्जे को बता रहे कह रहा हूं कि अल्लाह के रसूल ने कभी नहीं नहीं फरमाया। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु बैठे थे, जब इसको कहा उन्होंने तो हजरत उमर ने कहा, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला की आदत थी, उन्होंने कहा रसूल ये आपने क्यों तकलीफ की कि आप उनको कर्जा दिला करके अपने ऊपर कर्जा ले रहे हैं उसकी जरूरत पूरी करने के लिए। अल्लाह ने आपको ये तो नहीं कहा करने के लिए। माँ कल्लफ अल्लाह बिमा कद्दर अलैह, ये उन्होंने जुमला कहा कि अल्लाह ने आपको मुकल्लफ नहीं बनाया जिसकी आपको जरूरत नहीं लगती, आप ऐसा क्यों कर रहे हैं। हजरत उमर के जुमले के सुनने के बाद हुजूर को अंदर से बड़ी कराहियत हुई कि हजरत उमर ने जो बात कही अल्लाह के रसूल को पसंद नहीं आई। चेहरे से आपको महसूस हुआ कि आपने इसको बुरा जाना, लेकिन बोले कुछ नहीं। एक दूसरे सहाबी बैठे थे, अंसारी सहाबी, उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल इन्फिक वला तख, अल्लाह के रसूल खूब खर्चा करो, डरने की कोई जरूरत नहीं है। जब तक अर्श वाला आपके साथ है ना, आपको खलाश नहीं करेगा। आप खुद उदाहरण जब इस जुमला सुने ना तो आपका दिल जो है वो खुश हो गया। वो हजरत उमर के कहने की वजह से जो आपको तकलीफ पहुंची थी वो तकलीफ क्या हो गई, दूर हो गई। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बाद ये जुमला फरमाया कि मैं इसी के लिए भेजा गया हूँ, जमा करने के लिए नहीं भेजा गया हूँ, मैं इसीलिए भेजा गया हूँ कि जो आए मैं बांटता रहूँ। तो बहरहाल हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, बाद रवायत में आता है कि ये कहने के बाद हजरत उमर को हुआ कि मुझे कहना नहीं चाहिए था। बहरहाल नबी के अंदाज़ में उनको कुछ गिरफ्त नहीं की, लेकिन आपको अच्छा नहीं लगा। एक मरतबा नबी के अंदाज़ में 10 दिरहम लेके निकले बाजार। आपको कमीज खरीदनी थी, नई नई कमीज आई हुई थी कहीं से रेडीमेड। अल्लाह के रसूल साहबा भी गए, साहबा को भी शौक था कि हमारे रसूल जरा अच्छा पहने कभी कभी। तो ये लोग सब लोग लेकर के गए, अल्लाह के रसूल बहुत अच्छी कमीज आई है मार्केट में। अल्लाह के रसूल गए, पसंद किया है, कमीज ले लिया 4 दिरहम में। एक दूसरे सहाबी इत्तेफाक से बाद में आए, उन्होंने देखा अल्लाह के रसूल के ऊपर कमीज बहुत अच्छी लग रही है। कहा अल्लाह रसूल कमीज बहुत अच्छी है, हमको दे दीजिए ना। खुद उन्होंने उतारा दे दिया। अब ये जो सब लोग लेकर के गए थे कमीज खरीदवाने, तो इनकी प्लानिंग फेल हो गई। अभी तो 6 दिरहम जेब में बचे हुए थे, लोग फिर पलटा के लेकर आ गए कि चलो अल्लाह रसूल दूसरी खरीदी जाएगी। मेरा अल्लाह के रसूल ने दूसरी खरीद ली, खैर पहन लिया। उनको साहबा ने उनको कहा कि तुम्हें यार एक ही तो कमीज खरीदा, वो भी तुम मांग लिए। तो उसने कहा भाई मुझे बरकत के तौर पे चाहिए था, लिहाजा मुझे ले लिया मैंने। बहरहाल यहाँ से निकले तो अभी घर नहीं पहुंचे थे मस्जिद नबवी की, एक औरत जो है लौंडी थी, रो रही थी खड़ी। अल्लाह के रसूल गुजरे तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि पूछो क्यों रो रही है बच्ची, क्या प्रॉब्लम है इसको। तो उसको जो है पूछा अल्लाह के रसूल ने क्यों रो रही हूँ। कहा मेरे मालिक ने मुझे भेजा था सामान लेने के लिए 2 दिरहम लेकर के, और वो रास्ते में कहीं गिर गया, अब मैं कैसे वापस जाऊँ, मुझे बहुत मारेगा। तो 2 दिरहम जिनके पास बचे थे, 4-4 के 2 लिए खरीदे थे, उन्होंने फरमाया चाहिए 2 दिरहम ले लो, जाओ मालिक से बताने की जरूरत नहीं है और जाओ सामान खरीद लो। तो सामान वामान खरीदा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ी देर ठहरे रहे कि चली जाए, फिर वो आकर रोने लगी। उन्होंने कहा आप क्या मामला भाई, कहा मैं इतनी देर कर दी हूँ कि अब इस पर मारेगा वो मुझे कि इतनी देर तक तुम कहाँ थी। उन्होंने कहा चलो तुम्हारे घर तुमको छोड़ देते हैं। खैर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर पहुंचे, वो सहाबी थे जिनकी ये लौंडी थी, वहां पहुंचे। अल्लाह के रसूल ने दरवाजा खटखटाया, अस्सलाम वालेकुम, उसने लेकिन बोले नहीं।
फिर अल्लाह के रसूल ने खटखट किया, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू, तो फिर नहीं बोले। तीसरी मरतबा फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम किया, वो भाग कर गया है। का क्या बात है? अरे आप हैं? कहा पहली मरतबा नहीं सुने थे क्या? क्या सुना था? कहा फिर बोले नहीं आप? कहा मैं सोचा आपके मुंह से बरकत की दुआ निकल रही है तो कई मरतबा निकल जाना, तीसरी मरतबा तो आप वापस हो जाते, इससे पहले पहले हमने चले कर लिया, आ जाएंगे हम, इसलिए हम दो मरतबा तो खामोश रहे कि आप हमारे ऊपर बरकत की दुआ कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो नबी के एक एक जुमला जो है वो बड़ी अहमियत का हामिल है। तो दोनों ने फरमाया, उन्होंने पूछा अल्लाह रसूल हमारे दरवाजे पर आप बगैर इत्तला के हमारी खुशकिस्मती का, खुशकिस्मती की बात नहीं है, ये बच्ची रो रही थी, इसको तुमने भेजा था, डर रही थी, इसलिए मैं इसको छोड़ने आया हूँ। वो सहाबी ने कहा अल्लाह रसूल आप इसको छोड़ने आए इस वजह से, लिहाजा आज से ही आजाद है, ये बच्ची आज से आजाद है, इसने जो कुछ भी कहा है उसकी मैं गलती इतराफ करता हूँ, वो बच्ची आज से आजाद है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा उस 10 दिरहम के बारे में कि अल्लाह ने बड़ी बरकत दी, देखो 10 दिरहम में एक लौंडी आजाद हो गई और 10 दिरहम में दो आदमी क्या कर लिए, कमीज भी पहन लिए, समझे नहीं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत मुबारक इस तरीके की थी। एक मरतबा एक सहाबिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत चाहती थी, तो ये हाथ के काम करती थी चादर वादर पे, कढ़ाई वढ़ाई पर, तो इन्होंने बड़ी खूबसूरत चादर अल्लाह के रसूल के लिए बनाई और लेकर के आई, अल्लाह के रसूल मेरी दिली तमन्ना है कि आप इसको इस्तेमाल करें। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको तहबंद के तौर पर इस्तेमाल किया। बाहर पहुंच के निकले, एक बद्दू आ रहा था, उसने देखा कि अल्लाह के रसूल बड़ी जानदार चादर है, ये हमको दे दीजिए ना आप। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अच्छा, फिर आप वापस चले गए घर, गए दूसरी अपनी चादर पहनी और उसको खूब तह करके ला करके उस बद्दू के हवाले किया। अब वो जो साहिबा थी उनको तो लगा कि यार हम तो हुजूर के लिए दिए थे, तो वो कहा कि भाई ये तुमको नहीं मांगना चाहिए, तो लोगों ने अलग ले जाकर उसको समझाया कि यार तुमको नहीं मांगना चाहिए, जब तुमको मालूम है कि अल्लाह के रसूल से जो चीज मांग ली जाती है आप दे देते, फिर भी आप मांग लिए। मैंने कहा मुझे चादर की जरूरत नहीं, मुझे अपने कफन में एक चादर चाहिए था, वो अल्लाह के रसूल के इस्तेमाल वाली चादर मुझे नजर आ गई, मैं इसलिए ले लिया। अब वो सहाबिया ने जब हुजूर ये उन्होंने बता दिया, खैर सहाबा खामोश हो गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत को रखने के लिए सोचा कि बाजार से चादर खरीद दी जाए और ये उनको दे दी जाए और वो चादर हम इस्तेमाल कर ले ताकि उस औरत का दिल नहीं टूटे। हुजूर आजम ये प्रोग्राम बना रहे थे कि इत्तेफाक से ये बंदा लेकर के गया, इसका इंतकाल हो गया। कबल इसके है कि वो दूसरी चादर अल्लाह के रसूल को रिप्लेस करते हैं, उससे पहले पहले बंदे का क्या हो गया, इंतकाल हो गया, वो चादर उसी के कफन में इस्तेमाल हुई। तो इस तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सखावत थी। हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु का एक वाकया है कि जाबिर रजी अल्लाह तआला हुजूर के साथ एक जंग में वापस आ रहे थे, तो ऊंट बड़ा इनका ढीला था, अब बार बार पीछे हो जाए सारे साहब, फिर रुके फिर यहां हमें, तो एक मरतबा अल्लाह के रसूल ने पूछा क्या चक्कर है यार जाबिर, क्या चक्कर है? रसूल ये साहब लीदड़ किस्म का ऊंट है, चल ही नहीं रहा है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो रवायतें आती हैं, हुज़ूर आज़म ने कहा इसको बैठा लो, ऊंट को बैठा लो, हुज़ूर ने अपने ऊंट को बैठा ला, बैठा करके उसके पीठ पर मारा, एक रवायत में यह आता है। दूसरी रवायत में यह आता है कि अल्लाह के रसूल के हाथ में छोटी सी छड़ी थी, उस छड़ी से ऊंट को क्या किया उन्होंने, थोड़ा सा दो चार लगाया, अब साहब वो ऊंट शुरू हो गया, अब इतना तेज चलने लगा कि ये सब उसके सब पीछे ही आगे आगे, अब वो लाख रोक रहे हैं लेकिन ऊंट जो है वो तेज जा रहा है। हुज़ूर आज़म ने फरमाया कि जाबिर बहुत तेज चल रहे, वही ऊंट का वही ऊंट अल्लाह के रसूल, क्या बेचोगे? कहा रसूल क्या बेचने की बात है, आप ले लें इसको, ये मेरी खुशकिस्मती आप इस्तेमाल करें। नहीं हुज़ूर ने फरमाया ऐसा नहीं, सौदा कर लो, मदीना चल के पैसा देते। कहा ठीक है, जो उन्होंने तय किया, न मदीना पहुंचे तो ये ले जाकर के ऊंट दरवाजे पे बांध दिया अल्लाह के रसूल के। बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु को बुलाया, कहा बिलाल इनके ऊंट का पैसा दे दो, क्योंकि बिलाल ही पूरे क्या थे, खदानची थे, खाने के सारे सामान लाने के सबका पैसा इनके पास होता था, इन्होंने पैसा दे दिया। फिर जाबिर रजी अल्लाह तआला को अब्दुल्ला बिन जाबिर को थोड़ी देर के बाद बुलाया, कहा वो जो पैसा दिया वो तो तुम्हारी कीमत थी, ये ऊंट तुमको गिफ्ट करता हूँ, क्योंकि उनको मालूम था इनको ऊंट की भी जरूरत है। अल्लाह के रसूल ने वो ऊंट को उनको गिफ्ट भी कर दिया। यही मैंने कहा था ना कि कभी कभी अल्लाह के रसूल खरीद भी लेते थे और क्या करते थे, उसको फिर सामान भी वापस कर देते थे।
इसी तरीके से एक मरता हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे के साथ भी किया था। तो बहरहाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सखावत का अंदाजा नहीं कर सकते। सही बुखारी की रवायत है कि उस सखावत में सबसे ज्यादा सखावत रमजान के महीने में करते थे। हजरत इब्न अब्बास कहते हैं कि जैसे कोई आंधी चलती थी और बड़ी तेज होती, उस तरीके से आपकी सखावत का मामला रमजान में खासकर होता था और कोई भी आदमी आपके दरवाजे से वापस नहीं होता था। उसकी वजह एक पॉलिसी समझ ले, आपको भी समझ में आ जाएगी बात। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि उनके घर में गोश्त आया, एक साहिल आ गया मांगने वाला, अल्लाह के रसूल के घर पर खड़ा हुआ। हजरत आयशा ने गोश्त को काटा और उसको एक पीस दे दिया। थोड़ी देर के बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर आएगा, आयशा घर में कुछ है पकाने वकाने का? उन्होंने कहा हाँ गोश्त रखा हुआ है, एक गोश्त आया था, आधा तो मैंने दे दिया है, आधा रखा हुआ है। उन्होंने फरमाया जो दे दिया वो बाकी है, जो दे दिया वो बाकी है, जो रखा है वो खत्म हो गया। ये पॉलिसी थी सखावत की बुनियाद कि जो खर्च हो गया है वो बाकी है और जो रखा हुआ है वो क्या हो गया है, खर्च हो गया है। ये बातें कहना आसान है, मौलाना सिराज साहब को भी आसान है, करना बहुत मुश्किल काम। लेकिन अब हमारे पास अल्लाह के रसूल ने इसका तरीका बता दिया। एक तरफ तो सखावत की आपने इतनी बातें सुनी, मैं आपको इसके पहले बताया ना, मैं इस किस्म की तकरीर कम करना चाहता हूं कि जिस पर अमली शक्ल में लोग अमल नहीं कर सके। इस मसले का अब हल पहले है, दो तीन मिनट में। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि अपनी औलाद को आप फकीर छोड़ के नहीं मरे। ये भी आपकी हदीस है कि आप अपनी औलाद को फकीर फकर की हालत में, अगर आपको अल्लाह ने ताकत दी है, पैसे दिए हैं, तो आप उनको इस हाल में छोड़ करके नहीं मरे कि वो फकर की हालत में। अगर पैसा मुतलकन रखना गुनाह है तो सवाल यह है विरासत का पूरा सिस्टम अल्लाह को बयान करने की कोई जरूरत नहीं थी भाई, जब रहेगा तभी तो विरासत बटेगी। जब अगर यही पॉलिसी होगी कि सब कुछ लुटा दो तो सवाल यह है कि फिर विरासत कौन बांटेगा, विरासत का सिस्टम नहीं रखना चाहिए। फिर ज़कात की पॉलिसी इस्लाम की क्या बता रही है? अच्छा अगर सारे लोग जो पैसा आवे लुटा दे तो जब जरूरत पड़ेगी मुसलमान को और इस्लाम को, इस्लामी हुकूमत को, तो पैसा कहां से आएगा? लिहाजा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका पूरा सिस्टम बयान कर दिया। इसके पहले अगर आपको याद होगा मैंने एक दिन बात की थी कि खर्चा कहाँ करना है, बताया था ना कि जब आप इन जगहों पे खर्चा नहीं करते हैं तो गुनहगार हो जाते हैं। उस जगह पे खर्चा करने का नाम ही सखावत है। वो एक पांच चीजें हैं। सबसे पहले कि अगर हमारे वालदैन परेशान हैं तीन चीजों के लिए, कपड़ा, खाना, रहने का मकान और कर्जा, उनके लिए चार चीजें, वो अगर परेशान है और हमारे पास पैसा है तो हमको देना, इसी का नाम सखावत है। इसी तरीके से जो हमारे ब्लड रिलेशन है अगर उनके अंदर ये तीनों परेशानियां हैं कि कपड़ा पहनने के लिए नहीं है, खाना खाने के लिए खाना नहीं है, सर छुपाने के लिए घर नहीं है और हमारे पास पैसा है, तो उनकी तीनों जिम्मेदारी को पूरा करना जरूरी है। तीसरा, अगर कोई ऐसा शख्स चाहे मुसलमान हो या हिंदू हो, अगर उसने आपसे अपील कर दी कि मैं परेशान हूं इन तीनों मामले में और आपके दिल में ये बात उतर गई कि हाँ ये परेशान है, तो आपको ये पैसा खर्चा करना है उनके ऊपर और इसी का नाम सखावत है। चौथा, अगर कोई आदमी आपका पड़ोसी है और वो इन तीन चीजों की परेशानी जिक्र करता है तो लाजिम है कि हम उसकी मदद करें। और पांचवा, मैंने बताया था अगर आप किसी जमात से मुंतलिक हो चुके हैं, उस जमात के अमीर ने अगर अपील की है तो आपको लाजिम है कि आप अपनी ताकत के मुताबिक उसमें हिस्सा लें। ये पांच जगह अगर बंदा खर्चा करता रहेगा तो इसका मतलब वो सफी है। तो मसले का हल हो गया ना। इसके अलावा जो पैसा बचा हुआ है वो पैसा आपका है, उसी के विरासत है, उसी में ज़कात है। दूसरी बात जो मैंने आज आपके सामने मैं रखना चाह रहा था वो अल्लाह ताला की बहादुर, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शुजात है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में एक तो ये है, लेकिन सही हदीस मुझे नहीं मिल पाई इस सिलसिले में, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 40 मर्द की ताकत थी। एक हदीस में आता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, असल में बहादुरी नाम ताकत का नहीं है, बहादुरी नाम है ज़हनी तौर पर हिम्मत का। शुजात किसे कहते हैं? शुजात की तारीफ ही की जाती है कि अक्ल के तकाजों को मलहूज रखते हुए खतरात के सामने खड़े होना, अक्ल के तकाजे को मलहूज रखते हुए। शेर आ रहा है
मालूम है इस रास्ते से आ रहा है, हम इसी रास्ते पे जाना है, बड़े बहादुर है। ये बहादुरी नहीं है, शेर चीर फाड़ डालेगा। अगर ऐसा मौका आ गया कि अब शेर का मुकाबला ही करना है तो आपके पास रिवाल्वर है, बंदूक है, लेकर के उसके सामने जाने की कोशिश करें। नहीं, वो आ रहा है इसी रोड पर, हमको इसी रोड पे जाने का, ये बहादुरी नहीं। उसके दूसरे मिजाज शेर, ट्रक आ रहा है सामने से, नहीं हम बड़े बहादुर मोटरसाइकिल लेकर, ये कोई बहादुरी थोड़े। अक्ल को मलहूज रखते हुए खतरात का सामना करना, इसका नाम क्या है? अब देखिए लाठी चार्ज हो रही है, नहीं साहब हम बड़े बहादुर हैं, हम भगेंगे नहीं, ये बहादुरी नहीं है। अब वहां पर ना ना खड़े होना बहादुरी है। और फिर आपको अगर दाढ़ी वाले को उसने दे लिया तो दूसरे को दो मारेगा, तुमको छह मारेगा। लिहाजा बहादुरी का मतलब समझ ले, बहादुरी का मतलब ये होता है कि आदमी अपनी अक्ल से इस बात का सही अंदाजा लगा ले कि यहां पर खतरे से हम अगर भागेंगे तो बुद्धिली कहलाएगी, ज्यादा ऐसे खतरे के सामने खड़े होना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो मौके पर सारी जंगें आपने लड़ी हैं। हजरत अली रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि जब जंग बहुत खतरनाक सूरत अख्तियार कर जाती थी तो हम लोग अल्लाह के रसूल के करीब आ जाते थे। यानी अल्लाह के रसूल ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने सीना सिपर होते थे कि सारे लोग पीछे होते थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे होते थे। जंग उहद में एक काफिर अबू उबैद बिन खलफ है, इन्होंने एक कसम खाई थी कि मैं अपने ऊंट को, मैं अपने घोड़े को ज्वार खिलाता हूँ रोजाना, वो तो ज्वार कह रहा हूँ, जाओ रोज खिलाता हूँ। और इसका मकसद ये है कि जब हुजूर से जंग होगी ना तो इस घोड़े पे चढ़ करके हुजूर को कत्ल करना है, नऊज़ बिल्ला। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये चैलेंज मिल गया था कि उसने ये कसम खाई है। जब जंग उहद में हालात खराब हुए ना तो ये अल्लाह के रसूल की तरफ बड़ी तेजी से भागा, क्या भी ये मौका अच्छा है अल्लाह के रसूल मां, वो कहता हुआ भागा कि मैं अल्लाह के रसूल को कत्ल करूंगा। एक सहाबी बीच में आया, उसको रोकने के लिए तुमने कहा नहीं आने दो, ये कितना बड़ा मर्द है इसको आने दो। हालांकि वो ऐसी लोकेशन से आ रहा था कि दूसरे सहाबा उसको अटैक करके खत्म कर सकते थे। हुजूर ने फरमाया नहीं, इसने किसने चैलेंज किया ना, इसको आने दो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी से छोटा सा बर्छा लिया और बर्छा फेंक करके मारा, बर्छा यहां से हल्का सा खराश लगाता हुआ निकल गया, कोई ज्यादा नहीं, थोड़ी छोटा सा लगा था। ये चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया, भागा। तो वो जब अपने गिरोह में पहुंचा तो लोगों ने कहा जरा से मारा है, खराश लगी है और तुम इतना वावेला मचाए हुए हो। कहा तुम्हें मालूम मारा किसने? ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मारा है, वो अगर हम पर थूक भी देते तो हम मर जाते। उसने कहा कि मेरे इस दर्द को जितने इस वक्त हमारे साथी सब पर बांट दिया जाए तो भी बर्दाश्त नहीं कर सकते, इतना खतरनाक दर्द हो रहा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहां से थोड़ी ही दूर गया था, उसके बाद मर गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ही या दो आदमी ऐसे हैं जिनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हथियार से मारा, इसको भी मारा, बचा करके मारा था, लेकिन वो बचाना भी उसने जो कहा था ही कहा कि अगर हुजूर थूक भी देते तो हम मर जाते हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी बहादुरी को चैलेंज करते हुए आपने उसके बहादुरी का को एक्सेप्ट किया। जंग खंदक के मौके पर भी जैसे बताया था, जंग उहद में जंग खंदक के मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत सलमान फारसी ने आइडिया दिया था कि मदीने से बाहर निकल करके खंदक खोद दी जाए, और इतनी चौड़ी खंदक खोदी जाए कि अगर घोड़ा कुदाना चाहे ना